नमस्कार। सर्दी खांसी जुकाम होने के कारण जो है काफ़ी बार हमें ये दिक्कत आती है कि हमारा नाक बंद हो जाता है और सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। तो उसके लिए सरसों के तेल को हल्का गर्म गुनगुना कर लीजिए, उसकी दो दो बूंद जो है अपने नाक में डालिए, उससे जो है नाक खुल जाएगा। बच्चों को भी कुछ एक बार ऐसी दिक्कत आती है कि रात को नाक बंद हो जाता है, तो आप जो है सरसों के तेल की दो दो बूंद जो है नाक में डाल सकते हैं। और साथ में सांस लेने में अगर प्रॉब्लम होती है तो आप स्वासारी क्वाथ का काढ़ा बना लीजिए। 1 गिलास पानी में जो है काढ़ा बना लीजिए। जब वो आधा रह जाए तो उसको गुनगुना करके जो है पी लीजिए। उससे जो है सांस की समस्या खत्म हो जाती है, सर्दी खांसी जुकाम जो है खत्म हो जाता है। कफ की समस्या अगर बनी रहती है तो वो भी खत्म हो जाता है।